Dear students, in this video, I'll begin with consumer's behavior. And consumer's behavior will study utility, its meaning, and concept. Stanley J. Vance, a noted classical economist, originated the concept of utility. Dear students, since morning till late night, we purchase and consume a lot of commodities because we get satisfaction, because we get happiness. For example, when we eat an apple, we get satisfaction. When we drink a glass of juice, we get satisfaction. When we buy a dress, we get satisfaction. If you purchase a mobile, you will get satisfaction. If you purchase two-wheeler, four-wheeler, watches, you will get satisfaction. अगर आप कार के ज़रिए, ट्रेन के ज़रिए, एरोप्लेन के ज़रिए कहीं पर भी सैर तफरी के लिए जा रहे हैं तो इन सर्विसेज के से भी आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है। इसका यह मतलब हुआ कि हर कमोडिटी में ये पावर होता है कि वो हमें हैप्पीनेस देती है, हमारी वांट को सेटिस्फाई करती है, हमें सेटिस्फैक्शन मिलता है। और इसी हैप्पीनेस को इकोनॉमिस्ट ने नाम दिया है utility means want satisfying power of a commodity. So utility refers to means to want satisfying power of a commodity or service, or power of a commodity or service to satisfy human want. Utility may also be defined as the amount of satisfaction, मीन्स टोटल सेटिस्फैक्शन डिराइव्ड जो कि हमको मिलता है फ्रॉम एक कमोडिटी से और सर्विस से एट ए पर्टिकुलर टाइम। एंड यूटिलिटी इज एक्चुअली द फंडामेंटल बेसिस ऑफ डिमांड। यूटिलिटी में ऑल्सो भी डिफाइंड एज सेटिस्फैक्शन बाय कंज्यूमिंग एंड यूजिंग अ कमोडिटी और सर्विस। Utility has certain features. Number one, capacity, subjective, relative to place, relative to time. Utility versus usefulness, no moral or legal significance. Utility versus satisfaction, utility and want. Let's understand one by one each and every feature. First of all, capacity. Capacity means power of a commodity to satisfy our want. When we give chocolate to a baby, the baby becomes very happy because the baby gets satisfaction. And this satisfaction has no physical existence. एक बच्चे को एक आइसक्रीम दिया जाए, एक टॉय दिया जाए, एक चॉकलेट दिया जाए तो वो खुश क्यों होता है? क्योंकि उसे सेटिस्फैक्शन मिलता है, उसे हैप्पीनेस मिलता है। अगर आप कोई स्वीट खाते हैं, केक खाते हैं, मोबाइल खरीदते हैं, उसे यूज़ करते हैं तो उससे आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है। इट मीन्स दैट एवरी कमोडिटी हैज़ ए कैपेसिटी मीन्स पावर टू सेटिस्फाई आवर वांट विच हैज़ नो फिजिकल एग्जिस्टेंस। हम इस सेटिस्फैक्शन को हम फिजिकली बता नहीं सकते कि ये कैसा है। वी कैन नॉट सी, वी कैन नॉट टच, वी कैन नॉट डिफाइन इट्स फिजिकल स्ट्रक्चर। नाउ नेक्स्ट फीचर इज सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव मीन्स यूटिलिटी चेंजेस फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। ए पर्सन लाइक्स एप्पल, अनदर पर्सन लाइक्स ऑरेंजेस। अ स्टूडेंट लाइक्स बॉल पेन, अनदर लाइक्स जेल पेन। I like tea too much, but the examination CEO of our college, Dr. Shakib, doesn't like. I like simple cotton clothes. My good friend, Dr. Naseem, likes synthetic clothes. तो किसी को सादे कपड़े पसंद होते हैं और किसी को जगमग चमचम ड्रेसेस पसंद होते हैं। किसी को एक ब्रांड का मोबाइल पसंद होता है तो दूसरे को दूसरे ब्रांड का। किसी को एक ब्रांड की मोटर बाइक पसंद होती है तो दूसरे को दूसरे ब्रांड की मोटर बाइक पसंद होती है। इट मीन्स दैट यूटिलिटी चेंजेस फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। यूटिलिटी इज सब्जेक्टिव एंड
It changes from person to person, means changes from person to person because of differences in habits, likes, dislikes, culture, custom, tradition, etc. Utility is relative to place. It means that a given commodity may not have the same utility everywhere. You might have seen the tribal women who wear a special variety of ornaments which give them immense satisfaction. But if you give the same ornaments to an urban lady, to urban lady ko koi satisfaction nahi milega. Hamare Indian culture mein, hamare tradition mein, ki Indian ladies ko dear sari bangles, jewelry bahut pasand hoti hai. Aur jab wo use istemal karti hai, तो उन्हें ढेर सारा सेटिस्फैक्शन मिलता है. यहाँ पर मैंने फोटो दी है श्रीदेवी का. आप हॉलीवुड में देखेंगे, उनकी एक्ट्रेसेस को देखेंगे, आप यूरोप देखेंगे, आप अमेरिकन लेडीज को देखेंगे, तो इतने ऑर्नामेंट्स और ज्वेलरी नहीं पहनती. जो ज्वेलरी हमें सेटिस्फैक्शन देती है वो उनको नहीं देती है. टेक द अनदर एग्जाम्पल. Japanese people eat fish 3 times in a day and they get a lot of satisfaction. जैसे उनके सामने fish आती है या कोई भी sea food आता है तो वो बहुत खुश होते हैं. और हमको पता ही है कि fish खाने के बहुत ढेर सारे फायदे. लेकिन eating 3 times fish a day will not give we Indians a lot of satisfaction. So utility is relative to place. The same commodity may not give equal utility, equal satisfaction at each and every place. Utility is relative to time. Umbrellas have no utility in winter season. इसी तरीके से गर्मी के मौसम में अगर आप woolen clothes का इस्तेमाल करेंगे या मोटे मोटे कपड़े पहनेंगे तो आपको satisfaction नहीं मिलेगा, बल्कि आपको डिसयूटिलिटी मिलेगी. और गर्मी के मौसम में कोई आपके सामने चाय पेश कर दे तो आप बोलेंगे नहीं नहीं चाय मत दो, क्योंकि आपको पता है इससे आपको यूटिलिटी नहीं मिलने वाली है. और इसी गर्मी के मौसम में कोई आपको कोई बहुत ठंडा मशरूब दे देवे तो आप बोलेंगे वाह बहुत मज़ा आया, लस्सी पीकर छाछ पीकर बहुत मज़ा आया, आपको यही वही जूस वही लस्सी और वही छाछ जो है बहुत सेटिस्फैक्शन देगी. अगर गर्मी के मौसम में जो है कोई आपके सामने ये तमाम आइटम्स आपको दे दे रहे हैं. सो यूटिलिटी इज रिलेटेड टू टाइम. द यूटिलिटी चेंजेस फ्रॉम टाइम टू टाइम. नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक इज, नेक्स्ट फीचर इज यूटिलिटी वर्सेस यूजफुलनेस. यूटिलिटी कैन नॉट बी इक्वेटेड विथ यूजफुलनेस. यूटिलिटी का एडवांटेज से, फायदे से, अफादियत से कोई ताल्लुक नहीं है. ए कमोडिटी में नॉट बी यूजफुल बट इट मे हैव इमेंस यूटिलिटी फॉर ए पर्सन. फॉर एग्जाम्पल लीकर, सिगरेट, टोबैको. ए ड्रंकर्ड नोज दैट लीकर डैमेजेस हिज बॉडी पार्ट. लेकिन वो शराब बराबर पीता है और जितनी ज़्यादा पेग वो चढ़ाता है उतना उसको सेटिस्फैक्शन मिलता है. एक स्मोकर ये जानता है कि स्मोकिंग इज इंजूरियस टू हेल्थ, लेकिन वो स्मोकिंग ज़रूर करता है और उससे उसको सेटिस्फैक्शन भी मिलता है. आप ड्रग्स लेंगे, बहुत सारी ड्रग्स ऐसी रहती है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही नुकसानदेह रहती है, लेकिन लोग उस ड्रग्स को लेते हैं. लोग टोबैको को च्यू करते हैं. Tobacco chewing people do because they get the satisfaction. Now come to the next characteristic. No moral or legal significance. Utility ka akhlaqiyat se koi relation nahi hai. Wo kanun ko bilkul bhi ahmiyat nahi deta. It may be illegal to possess a gun without a license. But the gun has immense utility for a dacoit, for a robber. We every day read in the newspaper killing of individuals. Criminals use the gun
एंड दे गेट द सेटिस्फैक्शन। आपने हॉलीवुड की मूवीज भी देखी होगी जिसमें डिप्रेस्ड पीपल, साइकिक पीपल होते हैं जिन्हें लोगों को, इनोसेंट पीपल को मारकर ही सेटिस्फैक्शन मिलता है। सो यूटिलिटी हैज नो रिलेशन विथ मॉरल और लीगल, वो लीगल को, कानून को कोई भी अहमियत नहीं देता। कम टू द नेक्स्ट फीचर, नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक, यूटिलिटी वर्सेस वांट। यूटिलिटी वेरीज डायरेक्टली विथ वांट। सपोज यू आर थर्स्टी एंड यू ड्रिंक ए ग्लास ऑफ वाटर, यू विल गेट इमेंस सेटिस्फैक्शन। बट इफ यू हैव टेकन इनफ वाटर एंड समबडी ऑफर्स वाटर, तो आप बोलेंगे नहीं नहीं अभी पानी पिया है। मीन्स दैट ग्लास ऑफ वाटर आपको कोई सेटिस्फैक्शन देने वाला नहीं है। और अगर बच्चे बहुत भूखे हैं एंड सिंस मॉर्निंग आपने कंटिन्यूस काम किया है, तो आपको प्यास भी लगेगी, भूख भी लगेगी। और ऐसे वक्त में आपको कोई खाना और पानी ऑफर करता है, यू विल गेट ए लॉट ऑफ सेटिस्फैक्शन। बट इफ यू आर फुल, आपने पानी भी इनफ पिया है, खाना भी खा चुका है और दोनों चीज़ आपके सामने हैं, तो आपका ना पानी पीने का दिल होगा ना खाना खाने का दिल होगा, क्योंकि वही पानी वही खाना जो है आपको सेटिस्फैक्शन नहीं देता है। तो यूटिलिटी वेरीज डायरेक्टली विथ वांट। मोर इंटेंस ऑफ वांट, मोर यूटिलिटी। लेस इंटेंस ऑफ वांट, लेस यूटिलिटी। देन अजम्पशंस ऑफ यूटिलिटी। First, rationality. The utility concept assumes that a consumer is a rational person. He knows how to maximize his satisfaction with a given income. The cardinal utility. Utility concept assumes that utility is measurable. Utility is measurable and countable. Then constant MU of money. Dr. Alfred Marshall assumes utility of money is constant. Then diminishing marginal utility means जैसे जैसे हम एक commodity का consumption करते हैं तो उससे मिलने वाली utility diminish होती है, diminishing MU concept. And the law of diminishing MU, I will present in the next video. The utility concept also assumes no change in income of the consumer, his taste, fashion. Introspective method means an observer observes how much utility you get from a commodity. Hypothesis of independent utilities means the utility which we get of one commodity, it depends only on that commodity. Total utility is the sum of marginal utility. Then marginal utility is addition to total utility. It is a sum of, means total of, individual utilities which a person gets. Total utility is the total satisfaction derived by a consumer from the consumption of a given quantity of a good. That is TU is equal to sum of all MUs. Here I have given a table, the number of cups of tea per day person consumes, how much total utility it gets, and marginal utility is an addition to total utility. Thank you. Thanks a lot.